अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों। सऊदी अरब के 3 रिटायर्ड एयरक्राफ्ट 777 बोइंग को रिटायर्ड करने के बाद बाई रोड ट्रकों की मदद से जद्दा से रियाज मुंतकिल किया जा रहा है। इनकी वीडियो आजकल सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल हो रही है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इन जहाजों को ट्रकों की मदद से बाई रोड जद्दा से रियाज मुंतकिल करने की वजह क्या है। इनको बाई एयर भी तो ले जाया जा सकता था। सऊदी अरब के रूल के मुताबिक, पॉलिसी के मुताबिक, कोई भी जहाज जो सऊदी एयरलाइन में शामिल होता है, उड़ाया जाता है, इस्तेमाल में जब लाया जाता है तो उसे 20 साल के बाद रिटायर्ड कर दिया जाता है। 20 साल का अरसा गुजरने के बाद इनको रिटायर किया जाता है। ये 3 जहाज 777 बोइंग जिनका नाम है, इनको 1998 से 1999 में सऊदी अरब एयरलाइन में शामिल किया गया था। इनको लॉन्च करने के बाद 2018-19 के साल में रिटायर होना था, लेकिन मजीद इनको 5-6 साल इस्तेमाल किया गया। लेकिन जब गवर्नमेंट ने इसका फैसला लिया तो उन्होंने इमीडिएटली इनको बंद करने का हुक्म दिया। उन्होंने कहा कि इनका जो केबन है, इनकी जो बॉडी है, इसको जद्दा से रियाज पहुंचाया जाए और रियाज में वहां पे एक एक्सपो यानी एक एग्जीबिशन कह लें मुनक्किद की गई। वहां पे इनकी बॉडीज को पहुंचाया जाए और ताकि इनकी बॉडीज से मुख्तलिफ काम लिया जा सके। इसे इंटरटेनमेंट के पर्पज के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है और इसे बाकी किसी कमर्शियल इस्तेमाल के लिए भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है। लिहाजा इन 3 जहाजों की बॉडीज को जद्दा से रियाज लाना था और बाई ट्रक इनको लाना था, बाई रोड लाना था। तो ये काम इंतहाई मुश्किल था क्योंकि ये जहाज बड़े हयूज जहाज से जो 340 अफराद यानी पैसेंजर को उठा सकते हैं, तो इसका मतलब है इनकी लंबाई और चौड़ाई काफी ज्यादा है। लिहाजा इनको बाई रोड ले जाना बहुत ही मुश्किल काम था क्योंकि एक छोटे से ट्रक की ये बात नहीं थी। इसको उठाने के लिए, इसको कैरी करने के लिए किसी बड़े ट्रक की जरूरत थी और उस ट्रक को चलाने के लिए किसी माहिर ड्राइवर की भी जरूरत पड़ी। तो बहुत सारे लोगों से, कंपनी से, ट्रांसपोर्ट से राब्ता किया गया, लेकिन काफी ड्राइवरों ने इसको ले जाने से मना कर दिया, इनकार कर दिया कि ये बड़ा रिस्की काम है और मुश्किल काम है, इसको ले जाना इतना आसान नहीं है। वहां पे मौजूद पाकिस्तानी ड्राइवर्स में से एक हमारे मशहूर और मरूफ ड्राइवर जो आज बड़े मशहूर हो गए हैं, उनका नाम मलिक रमजान है, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के शहर मियांवाली से है। उन्होंने कहा कि वो तीनों जहाज ट्रक के जरिए जद्दा से रियाज ले जाने के लिए रजामंद है। इन जहाजों को इन ट्रक्स के ऊपर लोड किया गया और इनका सफर जो है वो रोड पे शुरू हो गया। अब इस ड्राइवर को ये मालूम नहीं था कि ये ड्राइवर रातों रात इतना वायरल हो जाएगा, इतना मशहूर हो जाएगा और लोग इसको मिलने के लिए, इससे वीडियो बनाने के लिए, इसके साथ तस्वीरें खिंचवाने के लिए इतने बेताब होंगे और रास्ते में रुक रुक कर इससे तस्वीरें बनवाएंगे और इसके साथ खड़े होकर इंटरव्यू करेंगे, ये इसे मालूम नहीं था। और इसके अलावा पुलिस गाड़ियां और मुख्तलिफ किस्म की सिक्योरिटी और बाकी अमला जो है वो सरकारी इनके साथ मौजूद था, क्योंकि रास्ते में कहीं भी कोई अगर प्रॉब्लम है तो उसको हटाने के लिए, किसी भी रुकावट को दूर करने के लिए और किसी भी किस्म की कोई भी रुकावट हो सकती थी, इसके लिए एक साथ अमला भी भेजा गया। लेकिन मजे की बात यह है कि वहां की एक इंटरटेनमेंट अथॉरिटी ने, जिसको GAE बोलते हैं यानी जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी ने, एक इनाम, एक प्राइज रख दिया कि एक कार प्राइज के तौर पर दी जाएगी जो शख्स सबसे बेस्ट फोटोग्राफी करेगा। यानी जद्दा से रियाज तक 1000 किलोमीटर का सफर है, जो कि ट्रक के जरिए तकरीबन 10 से 12 घंटे में ये सफर तय होगा। इस सफर के दौरान जो भी बेस्ट फोटोग्राफी, जो अच्छी तस्वीर लेगा, जो सबसे बेस्ट होगी, उसको ये एक कार इनाम में दी जाएगी। जब जैसे ही ये खबर वायरल हुई और हुकूमत की तरफ से ये ऐलान किया गया और सड़कों पर बहुत ज्यादा रश देखने को मिला, क्योंकि ये एक बड़ा दिलकश मंजर था और बड़ा ही अजीबो गरीब और बड़ा अमेजिंग किस्म का ये सीन बड़ा नजर आया जब किसी भी जहाज को जो है इस रोड पे देखा गया और ट्रक के ऊपर इसको लोड किया हुआ था। इतना बड़ा जहाज और इस तरह की उसकी लुक देखकर बड़े लोग जो है वो खुश भी हुए और इस चीज को एंजॉय भी किया। और दूसरा, साथ साथ इस कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए उन्होंने बहुत सारी तस्वीर भी बनाई और वीडियोस बनाई और टिकटॉक पे, बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे उन्होंने अपलोड भी की और इस मुकाबले में भी हिस्सा लिया। क्योंकि इन ट्रकों को 1000 किलोमीटर का सफर तय करना था, क्योंकि इस 1000 किलोमीटर के सफर के दौरान बहुत सारे सहरा भी मौजूद हैं, पहाड़ भी हैं और कहीं पे चौक भी हैं, शहर भी हैं, छोटे बड़े और मुख्तलिफ किस्म के। इस रोड के आसपास बहुत सारे अच्छे सीन भी हैं और एक पहाड़ी सिलसिला भी है, दरख्त भी हैं। तो ये सारा निजाम जो है वो बहुत बड़ा जबरदस्त सीन था और लोगों ने इनके साथ तस्वीर बनानी
शुरू कर दी। इसके अलावा अगर हम ड्राइवर की बात करें तो ड्राइवर को बहुत सारे लोगों ने अप्रिशिएट किया। रास्ते में रोक रोक कर इनके साथ सेल्फीज ली गई, इनके साथ इंटरव्यू किया गया और इनके साथ जो है वो मुख्तलिफ किस्म की वीडियोस वगैरह बनाई गई और इस ड्राइवर को बड़ा अप्रिशिएट किया गया। बहुत सारे इस ड्राइवर को कमेंट पास किए गए। कुछ लोगों ने कहा कि आप ड्राइवर नहीं है बल्कि आप एयरक्राफ्ट पायलट हैं, आप ड्राइवर नहीं है। और बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप बहुत बहादुर ड्राइवर हैं और किसी ने इनके इस चैलेंज कबूल करने को भी अप्रिशिएट किया। ये बड़ी ही अम्यूजिंग, बड़ी ही बेहतरीन वीडियो है और आजकल सोशल मीडिया पर इसका बड़ा चर्चा है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।